जैसे ही मौसम बदलने लगता है, सर्दी, खांसी, जुकाम, गले में जकड़न, बहुत सारी समस्याएं शारीरिक बढ़ने लगती है। आज लेकर आए हैं इनको सही करने का घरेलू देसी तरीका। इसके लिए लेना है आपको अदरक। अदरक को आपको अच्छे से साफ करके ग्रेटर से ग्रेट कर लेना है। थोड़ा सा आपको गुड़ ग्रेट कर लेना है। इसके बाद में लेना है आपको छोटा बर्तन। जैसे ही बर्तन गर्म हो जाए, इसमें डाल देना है 1 चम्मच देसी घी, 1 चम्मच डाल देना अजवाइन। अजवाइन जैसे ही अच्छे से पक जाए, इसके बाद में जो हमने अदरक ग्रेट करके रखा है उसको आपको घी में अच्छे से भून लेना। जैसे ही अदरक का कलर चेंज हो जाए तो जो हमने गुड़ ग्रेट करके रखा है उसको आपको इसी में डाल देना है और अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा डाल देना है काली मिर्च का पाउडर। तो ये हमारी दवा बन चुकी है। तो इसको आपको लेना है रात में सोने से पहले। थोड़ा सा आप ले लीजिए, जितनी भी आपके गले में दिक्कत होगी सारी दिक्कत सही हो जाएगी। अगर आपको ये टिप यूजफुल लगी हो, एक लाइक कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना।